तो हम आ चुके हैं एक नई वीडियो के साथ। और हमारे पास से एंटॉर्क BS6 125 रेस XP वाली मॉडल, और इसके इंजन में बहुत साउंड आ रहा था, जो कि लगभग साउंड ऐसा लग रहा था जैसे मैग्नेट साइड आ रहा है कट करके। लेकिन मैग्नेट साइड ने खोल के देखा तो वहाँ पे सब सही था। नट लूज़ हो जाता है मैग्नेट का, अक्सर ये तकलीफ आता है एंटॉर्क में कि उसका मैग्नेट का नट लूज़ हो जाता है तो कट करके आवाज़ आता है। ऐसा लगता है कि इंजन का आवाज़ आ रहा है पिस्टन का, लेकिन ऐसा कुछ आवाज़ किए, लेकिन ऐसा आवाज़ कुछ बंद नहीं हुआ। तो हम इसका इंजन खोल रहे हैं और इसका इंजन खोल के देखते हैं क्या आवाज़, कैसी आवाज़। छोटा कर लिया है, खाली रॉकर निकाले और रॉकर निकालते ही हमको प्रॉब्लम मिल गई। ये बारीक छोटा वाला रॉकर है, ये रॉकर ठीक था, लेकिन बड़ा रॉकर जो डबल वाला रहता है उसकी हालत देखो। यहाँ पे बेरिंग आते हैं, जैसे इसमें बेरिंग दिया गया है, ऐसे बेरिंग आते हैं, वो बेरिंग ही पूरी टूट गई है, इसमें बेरिंग ही नहीं बची। इस हिसाब से खड़खड़ा के आवाज़ कर रही थी और गाड़ी पिकअप भी नहीं बना रही थी। और ये बेरिंग की हालत देख सकते हो, बेरिंग पूरा टूट गया है, एकदम ही ख़त्म हो गया है। तो इसमें हम रॉकर डालेंगे और चेक करेंगे कि हेड पे ऑयल आ रहा है कि नहीं आ रहा, अच्छे से प्रेशर बना रहा है कि नहीं। फिर उसके बाद हम इंजन पूरा फिट करके आपको इंजन की साउंड सुनाएंगे।